हेलो एवरीवन, वेलकम टू एपिक बम किचन। आज हम बनाएंगे दशहरा स्पेशल 2 टाइप्स ऑफ ट्रेडिशनल बंगाली स्वीट्स, कोकोनट संदेश एंड जागेरी कोकोनट लड्डू। बहुत ही टेस्टी बनता है और मैं आपको इजी रेसिपी बताऊंगी। तो चलिए शुरू करें। अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगे तो मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को भी प्रेस करें ताकि नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और फ्री में वीडियो देखने को मिले। कोकोनट संदेश के लिए मैं कोकोनट पाउडर लिया यहाँ पर 2.5 कप्स कोकोनट पाउडर लिया। आप चाहे तो फ्रेश कोकोनट या तो फ्रोजन श्रेडेड कोकोनट ले सकते हो, लेकिन मैं इजी प्रोसेस आपको बता रही हूँ। अभी हमें इसे ग्राइंड करना है, फाइन पेस्ट बनाना है। इसमें थोड़ा सा दूध ऐड करके यहाँ पर मैं ब्लेंडिंग जार ले लिया है। इसमें मैं कोकोनट पाउडर डाल देती हूँ। 2 बैचेस में मैं कोकोनट पाउडर पेस्ट करूँगी। इसमें मैं 1/2 कप दूध ऐड कर रही हूँ। फ्रिज का ठंडा दूध भी ले सकते हो और रूम टेम्परेचर में रख के भी वो दूध भी यूज कर सकते हो, क्योंकि अल्टीमेटली हमें गैस में पकाना है। अभी मैं इसे ग्राइंड कर लेती हूँ। एक बैच हो गया और एक बैच में ग्राइंड कर लेती हूँ। 2 बैचेस में कोकोनट पेस्ट मैंने बना लिया है और 2 बैचेस में मुझे टोटल 1 कप दूध लगा है। और ये ब्लेंडिंग जार में सेकेंड बैच का कोकोनट पेस्ट है और मुझे जितना शुगर चाहिए मैं इसमें ऐड करके फिर से एक बार ग्राइंड कर लूँगी। मैंने 1 कप में यहाँ पर शुगर लिया है। आपको जितना मीठा चाहिए उसी हिसाब से आप शुगर ऐड कीजिए। और इसमें सेकेंड बैच में शुगर ऐड कर दिया है, लेकिन इसमें अभी दूध ऐड करने का ज़रूरत नहीं है। अभी ये ग्राइंड कर लेते हैं। हमें और चाहिए कपूर। कपूर ऑप्शनल है, लेकिन हम लोग कोकोनट संदेश में कपूर जरूर ऐड करते हैं। लेकिन कपूर का फ्लेवर बहुत ही स्ट्रॉन्ग होता है, इसलिए पिंच ऑफ कपूर लेने का है। डिपेंड करता है कोकोनट का क्वांटिटी कितना है। इधर 1 स्मॉल पीस कपूर है जो मुझे पिंच ऑफ लेना है। ये देखिए, इसमें छोटे छोटे 3 पीस है, लेकिन मुझे इतना ही लेना है। ये देखिए, क्योंकि स्ट्रॉन्ग फ्लेवर है इसीलिए हाथ से थोड़ा सा क्रश करके लेने का। और ये हमें बाद में चाहिए, अभी नहीं चाहिए। साइड में आप रख दीजिए। गैस ऑन कर देते हैं और हमें एकदम लो पे रखना है। इतना ध्यान रखें कि हमें मीडियम या तो हाई पे बिल्कुल भी नहीं पकाना है, तब कोकोनट का पेस्ट जो है ना ये जल जाएगा और कलर भी चेंज हो जाएगा। लेकिन हमें वाइट ही रखना है, कलर चेंज नहीं करना है। सिर्फ आपको पेशेंस की ज़रूरत है। कंटिन्यूसली स्टार्ट करना है। 10 to 12 मिनट्स लगेगा ड्राई होने में। एकदम नीचे से देखिए, इधर से भी करना है, साइड में से भी करना है। जब भी पैन एकदम गर्म हो जाएगा ना, तभी आपको फास्ट स्टार्ट करना है। ऑलमोस्ट हो गया है, 5 मिनट्स हो गया है। देखिए कितना ड्राई हो गया है। अभी थिकनेस आ गया ना, अभी फास्ट हमें स्टार्ट करना है। इसे फ्लेम में अभी भी लो पे रख दिया है, बिल्कुल मीडियम और हाई पे ना करें। जितना क्वांटिटी का मैंने कोकोनट लिया है उसी हिसाब से मुझे 10 to 12 मिनट्स लगेगा। 5 मिनट्स हो गया है, ऑलमोस्ट ड्राई हो रहा है। ये देखिए ड्राई हो गया है। लेकिन कपूर ऐड करने से पहले हमें देखना है थोड़ा सा हाथ में लेके ये बाइंड हो रहा है क्या नहीं। ये देखिए बाइंड हो रहा है। और थोड़ा ठंडा होने के बाद और भी टाइट हो जाएगा, लेकिन हमें ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, फिर संदेश नहीं बनेगा। अभी इसमें कपूर देखिए, पिंच ऑफ कपूर लिया मैंने, ज़्यादा नहीं, एकदम लास्ट में ऐड करना। अच्छा से मिक्स कर दीजिए। अभी मैं दूसरा बाउल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ। पैन में नहीं रखना है, फिर पैन गर्म है, इसलिए दूसरा बाउल में ट्रांसफ़र करके थोड़ा टाइम आप रख दीजिए। 5 मिनट आप रख दीजिए ठंडा होने के लिए। थोड़ा गर्म रहेगा तभी हमें संदेश बनाना है। तो मैं गैस बंद कर देती हूँ और दूसरा बाउल में ट्रांसफ़र करके रख देती हूँ। थोड़ा ठंडा हो गया, अभी हम संदेश बना सकते हैं। मेरे पास यहाँ पर मोल्ड है, देखिए 4 डिज़ाइन का मोल्ड है मेरे पास। लेकिन मुझे ये जो डिज़ाइन है ब्लैक कलर का, ये वुडन का है और ये मार्बल का है, लेकिन ये एक ही डिज़ाइन का मुझे संदेश बनाना है, कोकोनट संदेश। तो चलिए हम बनाते हैं। और मैं मोल्ड में घी ग्रीस नहीं कर रही हूँ घी से, क्योंकि कोकोनट में ऑलरेडी ऑयल है, इसमें घी का फ्लेवर आ जाएगा, इसीलिए इसी तरह प्रेस कीजिए। लेकिन अच्छा से प्रेस करना है, क्योंकि वो जो डिज़ाइन है ना तो नहीं आएगा इसमें। प्रेस करते जाइए और साइड में शेप देते जाइए। ये देखिए इसी तरह शेप देना। अभी निकलना है, स्लोली निकलना है हमें। ये देखिए कैसा डिज़ाइन आया, देखिए। इसी तरह मैं बाकी संदेश भी बना लेती हूँ। ये देखिए कोकोनट संदेश रेडी हो गया। नारियल लड्डू के लिए इधर मैंने
400 ग्राम शेडेड नारियल लिया है, शेडेड कोकोनट 400 ग्राम्स। ये फ्रोज़न कोकोनट है, आप चाहो तो फ्रेश कोकोनट ले सकते हो और डेसिकेटेड कोकोनट भी ले सकते हो, लेकिन ट्रेडिशनली हम लोग फ्रेश कोकोनट से नारियल का लड्डू बनाते हैं। 400 ग्राम्स कोकोनट का लिए 200 ग्राम्स गुड़ लिया है, सॉलिड जागेरी, आप चाहो तो जागेरी पाउडर भी ले सकते हो। गैस मैंने ऑन कर दिया है, गुड़ हमें मेल्ट करना है। 2 टेबलस्पून पानी इसमें ऐड कर रही हूँ। फ्लेम मीडियम पे रख के हमें गुड़ मेल्ट करना है। गुड़ मेल्ट हो गया अच्छा से। अभी फ्लेम मीडियम लो पे मैं कर देती हूँ और नारियल डाल देती हूँ। अभी गुड़ का साथ मीडियम लो फ्लेम पे हमें नारियल अच्छा से पकाना है, जब तक लड्डू का ये बाइंड नहीं हो जाता है और थोड़ा सा कलर चेंज होगा, हल्का कलर चेंज होगा। अगर आपको आज का नारियल लड्डू का रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करें, और अगर आपने ऑलरेडी मेरा चैनल सब्सक्राइब किया तो थैंक यू सो मच। और मुझे कमेंट भी करें, आपका कमेंट एंड लाइक दोनों ही मेरे लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसी तरह हमें कंटिन्यूसली चलाना है मीडियम लो फ्लेम पे। इसी तरह स्पैचुला का बैक साइड से मैश करते जाना है ताकि स्मूथ टेक्सचर बने। आप चाहो तो इसमें हाफ गुड़ और हाफ चीनी ले सकते हो, या तो चीनी का भी बना सकते हो। इस स्टेज पे हमें चेक करना है एक बार बाइंड हो रहा है क्या नहीं। अभी भी थोड़ा बाकी है, थोड़ा पकाना है अभी, बहुत ज़्यादा नहीं, 2 मिनट पकाना है अभी, क्योंकि बाइंड होने का बाद देखिए टूट रहा है। ये देखिए अच्छा से बाइंड होना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइट नहीं करना है कि लड्डू हार्ड हो जाएगा ठंडा होने का बाद। इसी स्टेज पे मैं हाफ टी स्पून इलायची पाउडर ऐड कर रही हूँ, कार्डमम पाउडर। अगर आप जागेरी पाउडर यूज़ करोगे या तो थोड़ा रेड कलर का गुड़ यूज़ करोगे तो लड्डू नारियल का कलर भी थोड़ा सा डार्क आएगा। मैंने जो गुड़ लिया है वो येलो कलर का है, इसलिए इतना डार्क कलर नहीं आया, लेकिन पकाते पकाते कलर थोड़ा चेंज होता है। अभी एक बार फिर से चेक कर लेते हैं। बहुत गर्म है, बहुत अच्छा से बाइंड हो रहा है, देखिए टाइट भी हो गया। अभी स्विच ऑफ कर देते हैं फ्लेम। अभी दूसरा बाउल में ट्रांसफ़र करना है और 3-4 मिनट हमें वेट करना है, थोड़ा ठंडा होने देना है, फिर हम लड्डू बनाएंगे। लेकिन ज़्यादा ठंडा नहीं करना है हमें, नारियल हार्ड हो जाएगा, फिर लड्डू नहीं बनेगा। जस्ट 3-4 मिनट वेट करना है। चलिए अब हम लड्डू बनाते हैं। साइज इज टोटली अप टू यू, आपको कौन सा साइज चाहिए। लड्डू में से थोड़ा सा ऑयल निकाल देना ऐसा स्क्वीज करके, फिर लड्डू 1 महीना तक स्टोर कर सकते हो। ज़्यादा ऑयल, थोड़ा ऑयल होना चाहिए, लेकिन ज़्यादा ऑयल रहेगा तो लड्डू खराब हो जाएगा। आप बाहर ही रख सकते हो, फ्रिज में रखने का ज़रूरत नहीं है। ये देखिए कितना अच्छा लड्डू बना है, देखिए। आपको थोड़ा सा स्क्वीज करके निकालना है, इसी तरह, ज़्यादा नहीं निकालना है। बाकी लड्डू भी मैं बना लेती हूँ इसी तरह। 400 ग्राम्स कोकोनट और 200 ग्राम्स जागेरी से 23 लड्डूस मैंने बनाया है। आई होप आज का कोकोनट संदेश एंड कोकोनट लड्डू का रेसिपी आपको अच्छा लगा। आप घर पे ज़रूर बनाएं। Thanks for watching my video. See you next time with a new recipe. Till then, take care. Bye.